महादेव, आप सबकी सुनते हो, लोग मुझे भगा देते हैं। क्या मैं इतना बुरा हूँ? अच्छा, तुम बुरा नहीं हो। नियति तुम्हारी परीक्षा ले रही है और मैं तुम्हारा साथ हूँ हर सांस में। अगर आप मेरे साथ हो फिर मैं किसी से नहीं डरता। बस एक बार मुझे भी जीतने का मौका दे दीजिए। मैं तुम्हारी किस्मत नहीं बदल सकता, मैं तुम्हें अपनी किस्मत बदलने की शक्ति देता हूँ। शिव जी के लिए सब्सक्राइब कर दो।